फ्रेंड्स, ये गोल मिर्च मैंने थोड़ा लिया है, थोड़ा सा अदरक, इसे कद्दूकस कर लूँगी, इसे पीस लूँगी। ये है शहद। ये देखिए, इस तरह से कद्दूकस कर लीजिएगा। और ये जो छोटी गोल मिर्च थी हमारी, इसे अच्छे से पाउडर बना लीजिएगा। नीचे कोई एक बर्तन ले लीजिएगा, उसके बाद एक कॉटन का रुमाल, उसके अंदर सारा जो हमने कद्दूकस अदरक किया है वो रख लेंगे। इसका हम रस निकालेंगे। अदरक था उसका जूस मैं निकाल ली हूँ। अब इसे धीमी आंच पे गर्म करेंगे और इसमें हम गोल मिर्च ऐड कर देंगे थोड़ा सा। देखिए, गैस पे थोड़ी देर ही पकाइएगा। उसके बाद गोल मिर्च डाल करके, शहद डाल के इस तरह का आप पेस्ट बना लीजिए। इससे क्या होगा, जो भी आपको खांसी आती है या गले में खराश होती है, आप सुबह सुबह से खाएंगे ना तो बहुत फायदेमंद होता है। मेरा वीडियो पसंद है, मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। जय श्री कृष्णा फ्रेंड।